हेलो गाइस, आज के दिन की शुरुआत होती है बहुत ही अच्छे मौसम से। मैं सबसे पहले अपने बर्ड्स को देखने के लिए आया। देखने में तो सभी बर्ड ठीक ठाक लग रहे थे। अब बारी है इनको खाना देने की। मैंने इनके केज में दाना और पानी रख दिया। पानी देखते ही हमारे सारे बजिस पानी में नहाने के लिए आ गए। देखिए गाइस कैसे मज़े से नहा रहे हैं। हमारी फिंचिस बर्ड भी इनको नहाते हुए देख के आ गई। और गाइस ये बच्चे भी आज मटकी में से बाहर आ गए। अब हमारी मटकी में सिर्फ एक ही बच्चा रह गया है और यह बच्चा भी कल परसों तक बाहर आ जाएगा। और इधर हमारे बजिस बर्ड अभी तक ना आ रहे हैं। गाइस अगर आप भी चाहते हैं कि मैं हर रोज़ ऐसी वीडियो बनाया करूं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।